वेलकम टू एजेड मोटर्स। यह i20 पेट्रोल है। इसका प्रॉब्लम ये है कि गाड़ी बिल्कुल स्टार्ट ही नहीं हो रही। जैसे आपको बताता हूँ मैं, सेल्फ मारा और स्टार्ट ही नहीं होते। बाहर से ही सेल्फ मारा था मैंने, फिर भी स्टार्ट नहीं होती। और इसके अंदर जो है चाबी की लड़ आनी चाहिए इमोबिलाइजर की, वो बिल्कुल लाइट भी नहीं आ रही। ये इसका बैक साइड में स्मार्टर होता है चाबी का, इसका भी प्रॉब्लम नहीं है। इसका वायरिंग में सप्लाई नहीं आता है। जैसे आपको दिखाता हूँ, और कभी कभी चेक लाइट भी चली जाती है, फिर से आ भी जाती है। अभी फ़िलहाल में चेक लाइट है। अभी भी स्टार्ट बिल्कुल नहीं हो रही है। आपको मैं बाहर के बताता हूँ। इसके अंदर जो है ना रिले होता है, जैसे स्टार्टर के रिले, मेन रिले, ECM के वगैरह सप्लाई आई से जाता है। फ्यूल पम्प का पीछे रिले होता है, तो इसका फ्यूल बॉक्स भी खोल दिया था, चेक किया मैंने। प्रॉब्लम उसके अंदर भी सप्लाई नहीं आ रहा है, और बिल्कुल गाड़ी भी स्टार्ट नहीं हो रही। जैसे देख सकते हो आप, फ्यूज़ वगैरह यहाँ पे चेक कर लिया और स्कैनिंग किया था। स्कैनिंग कनेक्ट नहीं हो रहा है, यानी ECM बंद दिखा रहा है। जैसे आप देख सकते हो, नो कम्युनिकेशन का प्रॉब्लम दिखा रहा है। जैसे ECM का सप्लाई वगैरह बंद, और इमोबिलाइजर का भी चेक किया मैंने, वो भी बंद दिखा रहा है। जैसे देख सकते हो आप, बाकी सब EPS वगैरह उसका चालू दिखा रहा है, यानी कनेक्ट हो रहा है। कम्युनिकेशन बंद हो गया इमोबिलाइजर का और ECM का, यानी इसका सप्लाई वगैरह शायद बंद हो गया है। इसका वायरिंग वगैरह मैंने चेक किया है यहाँ से ECM का। प्रॉब्लम तो ECM में ही दिख रहा है मुझे। जैसे आप देख सकते हो, ये ECM रिपेयर किया हूँ, आपको लगा के बताता हूँ। ये जैसे देख सकते हो, अभी चाबी की लाड़ी भी आ रही है इमोबिलाइजर की, और चेक इंजन लाड़ी भी। अभी फिर देख सकते हो आप, अभी गाड़ी स्टार्ट हो गई है। जैसे RPM दिखता है आपको, देखो गाड़ी भी स्टार्ट हो रही है। अभी बताता हूँ। इसका प्रॉब्लम ECM शॉर्ट हो गया था, जिसे हमने रिपेयर किया। रिपेयरिंग करके हमने बना लिया उसको। और आपको मैं बताता हूँ कि स्कैनिंग अभी कैसे कनेक्ट होता है। जैसे पहले कम्युनिकेशन नहीं होता था, अभी आपको बताता हूँ। देख सकते हो, अभी रीड हो रहा है, अभी स्कैनिंग भी रीड हो रहा है। पहले ECM बंद रहने की वजह से रीड भी नहीं हो रहा था। और आपको अभी इमोबिलाइजर का ही बता कि कैसे रीड हो रहा है। पहले नो कम्युनिकेशन का फॉल्ट कोड था। जैसे अभी इमोबिलाइजर का भी सेम प्रॉब्लम था। जैसे देख सकते हो, अभी वो भी रीड कर रहा है। रीडिंग वगैरह अभी कर रहा है, ऐसा कुछ प्रॉब्लम नहीं है। ये प्रॉब्लम हमारा सॉल्व हो चुका है। जैसे देख सकते हो आप, गाड़ी चालू हो गई। थैंक्स फॉर वॉचिंग।